आपने हार्ट साउंड तो सुनी ही होगी, लेकिन क्या आप जानते हैं ये हार्ट साउंड कैसे प्रोड्यूस होती हैं? पहली साउंड आती है आपके लब साउंड, जो कि फर्स्ट साउंड भी कहलाती है, और ये ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल्व के बंद होने की आवाज़ होती है। इसी तरीके से जो सेकंड साउंड होती है वो आपकी डब साउंड होती है, और ये सेमी लूनार वाल्व के बंद होने से आती हैं, जो कि आपके पल्मोनरी आर्टरी और एओर्टा पर लगे होते हैं।